जी अस्सलाम वालेकुम। अच्छा दोस्तों, ये कल्टस 2007 मॉडल है। ये नॉन ईएफआई गाड़ी है। इस गाड़ी का मैं आपको इंजन का साउंड चेक कराता हूँ। ये चेक करें। अच्छा दोस्तों, ये टैपट की आवाज़ है और ये आवाज़ मोस्टली नॉन ईएफआई गाड़ी में आती है। जिन गाड़ियों में यूरो इंजन नहीं हो उनमें आती है, ठीक है। ये सुबह के टाइम इतनी नहीं आती, लेकिन जब गाड़ी गर्म हो जाती है, वार्म अप हो जाती है गाड़ी काफ़ी चल के, उसके बाद ये टिक टिक की आवाज़ आना शुरू हो जाती है। ये टैपट की आवाज़ होती है, ठीक है। तो इसके टैपट हम चेंज करेंगे इंशाल्लाह। ये जो इंजन का साउंड है ये बिल्कुल स्मूथ हो जाएगा। और दूसरा ये है कि इसका जो स्टीयरिंग है वो बहुत हार्ड है। ये देखें, ये मीन्स के स्टीयरिंग स्ट्रक हुआ हुआ है इस टाइम। बहुत हार्ड है स्टीयरिंग। ये देखें, वन फिंगर से घुमाएं, वन फिंगर से, वन फिंगर दिखाएं इधर ना। ये देखें, वन फिंगर से इवन स्टीयरिंग ये जो नहीं मूव हो रहा। इसको हम ईपीएस करेंगे और इसके हम टैपट करेंगे। इसके में टैपट मीन्स के न्यू डालेंगे, क्योंकि ये टैपट रिपेयर नहीं होंगे। हम इसमें न्यू टैपट डाल देंगे, जिससे ये इंजन का साउंड अच्छा हो जाएगा और ये टिक टिक ख़त्म हो जाएगी। और जो स्टीयरिंग हार्ड है इसको ईपीएस कर देंगे। कहने का मतलब ये है कि आप एक ही छत के नीचे हमसे सारा काम करवा सकते हैं। गाड़ी में जो भी काम हो हम एक ही टाइम के अंदर एक ही छत के नीचे सारा काम करके देंगे आपको, ठीक है। तो ये खोल के इस पर हम ईपीएस करेंगे और फिर आपको इसका रिज़ल्ट चेक कराता हूँ। अच्छा दोस्तों, ये इसके टैपट हैं। कल्टस सोल्ड में 6 टैपट होते हैं, ये देख रहे हैं आप। और मैं आपको इसके टैपट चेक कराता हूँ। ये पुराना टैपट है, ये देखें, ये कटा हुआ है, नज़र आ रहा है। और ये इसके बाल के साथ लगता है तो ये टिक टिक की नॉइस पैदा करता है और ये बड़ी इरिटेशन होती है इस टिक टिक से। ये नए टैपट है, ये देख रहे हैं आप। अब ये चेक करें, ठीक है। ये देखें, इसमें कोई वो नहीं है, निशान नहीं है। और पुराने, ये देखें, ये पुराने में निशान है। तो ये इसमें प्ले होती है और जिसकी वजह से ये आवाज़ आती है। अभी हम इसमें ये 6 के 6 नहीं लगाएंगे तो आवाज़ फिर आपको इसका साउंड चेक कराऊंगा। जी दोस्तों, गाड़ी का सारा काम माशाल्लाह से हो गया, जिसमें हमने टैपट भी चेंज कर दिया है और इलेक्ट्रीशियन का काम था वो भी कर दिया और स्टीयरिंग भी ईपीएस कर दिया। अब मैं आपको इंजन का साउंड चेक कराता हूँ। ये चेक, गाड़ी स्टार्ट है और टैपट की बिल्कुल भी आवाज़ नहीं है, माशाल्लाह बिल्कुल ओके है। और अब आपको मैं ईपीएस चेक कराता हूँ। ये देखें, बिल्कुल स्टीयरिंग नरम हो गया है। पहले स्टीयरिंग इसका हार्ड था, आपके सामने जब गाड़ी आई थी। ये वन फिंगर से स्टीयरिंग घुमा रहा हूँ, ये देखें। और इसका इशारा असम्बली ख़राब थी, वो भी हमने न्यू इशारा असम्बली डाल दी है, ठीक है। थैंक यू।